morning, everyone. I extend my warm welcome to all of you into this morning assembly organized by Swami Vivekananda House. Silence gives us a chance to listen to our inner voices. It helps us to turn our thoughts and focus inwards and live the present moment and making our mind calmer. So I request all of you to please stand up for 1 minute silence. Remarkable.
Today's news headlines are 36 killed, 2 missing after Chandler factory fire, 8 killed as small plane crashes into residential area in Colombia. National news. UAE Foreign Minister to meet External Affairs Minister Jai Shankar during visit. Nirmala Sitharaman to meet state actors for pre-budget consultation on November 25. Sports news. Netherlands strike late to be scheduled on FIFA World Cup return. Nicolas Koeman steps down as West Indies white ball captain after a disappointing T20 World Cup.
लेट आ गए, उसके कपड़े ढीले करते, आसपास भीड़ ना लगाएं, सिर के नीचे मुलायम कपड़ा रखें और दौरे के समय रोगी के मुंह में कुछ ना डालें। परंतु इन सभी यत्नों के पश्चात भी आज भी भारत में अनुभवी डॉक्टरों, आधारभूत संरचना व लोगों में इस बीमारी के प्रति जागरूकता की आवश्यकता है। धन्यवाद। Thank you, Vani. International Suicide Day is celebrated on November 17th and Elder Day is celebrated on 18th November every year. जो आज के विद्यार्थी हैं, वही इस देश के नौजवान हैं। देश की उन्नति के लिए नौजवानों का जागरूक होना जरूरी है। उन्हीं को प्रेरित करते हुए अपनी कविता उठो नौजवानों प्रस्तुत करने आ रही है सुषमा। मेरी कविता का विषय है उठो नौजवानों छूल उठ कर गगन, उठो नौजवानों छूल उठ कर गगन, उठो नौजवानों छूल उठ कर गगन, झुके ना तिरंगा जब तक है दम, उठो नौजवानों छूल उठ कर गगन। रामकृष्ण जैसे बनो तुम विद्यार्थी, रामकृष्ण जैसे बनो तुम विद्यार्थी, चलो सत्य पथ पर सूरज कल सुबह फिर निकलेगा ही, कल सुबह फिर निकलेगा ही। माना National Education Day is celebrated on 19th November
This day marks the birth anniversary of India's first lady prime minister, who was Indira Gandhi. Her birth anniversary is celebrated as National Integration Day, as she had worked a lot in promoting national unity among the diverse group of Indians. National integration are only two words, but believe me, when I say that, they are the most powerful words driving the nation's progress. National integration is a synonym of national unity. There are old Indian saying, "Kos kos pe badle pani, char kos pe badle pani," which means that water in India changes every 200 meters and language varies every 800 meters. I believe I was able to convey the meaning of national integration in the most straightforward manner. Thank you. Thank you, Kunal. 21st November is designated as World Day of Remembrance for Road Traffic Victims. This day emphasizes how the number of annual road traffic fatalities has increased. So now let us watch the documentary on World Day of Remembrance for Road Traffic Victims. Killed every hour on the world's roads. Each one of them leaving a huge hole in the hearts of those left to grieve. Each one of them more than another, but only one of the 1,350,000 people who have lost their lives on the roads in any given year. Another 50 million are seriously injured, as is the primary cause of death for children and young people under the age. Mujhe banaya tha kisne?
जैसे ही जो स्टूडेंट्स जा गए हैं या जा रहे हैं उनकी अचीवमेंट्स को हम उनको ऑनर करते हैं। और आपको ये सीखने को मिलेगा कि जब ये इतनी अचीवमेंट के बाद वो स्टेज आती है कि जहां पे आपकी 2 साल की उपलब्धियों को सराहा जाता है, तो ये चीज आपके लिए मोटिवेटिंग भी है और आगे जाके आपने भी ऐसे ही इसी मंच पे ही प्राइज अवार्ड लेके आना है। ये अवार्ड बेसिकली अकेडमिक से नहीं होता, कल्चर भी है, स्पोर्ट्स भी है, कोई बेस्ट स्टूडेंट भी है, कोई सोसाइटी में आपने अच्छा काम किया है उसकी सराहना भी है। तो इनसे आप सीख सकते हो कि हम भी कुछ ऐसा करके दिखाएं जिससे हम यहाँ से यहाँ तक अवार्ड के लिए पहुंचे। आपके पास 2 साल पड़े हैं, उन 2 सालों में ऐसी अचीवमेंट करके दिखाओ ताकि आप यहाँ तक हो और हम आपको ऑनर करें। ये हमारे लिए प्राउड मोमेंट रहता है कि हमारे स्टूडेंट जब यूनिवर्सिटी के टॉप पोजीशंस पे आते हैं, हमारे स्टूडेंट जब जब ट्रॉफी जीत के आते हैं यूथ फेस्ट की, हमारे स्टूडेंट जब स्पोर्ट्स में अच्छा करके आते हैं, और ये भी कॉलेज हमेशा ही उन स्टूडेंट्स को मोटिवेट करता है और आगे तक उनको लेके जाने की कोशिश करता है। ये चीजें यहाँ तक खत्म नहीं होती, आप खुद जब इन चीजों में आते हो तभी आप अपने स्टूडेंट्स को भी वो चीजें हम सिखा सकते हैं, उनको भी वो चीजें, इतनी छोटी छोटी चीजें जो असेंबली हम करवा रहे हैं, ये सारी चीजें आपके लिए फायदा है आगे जाके जब आप टीचर बनते हो। मैं खुद देखती हूँ कि जब हम डेज के बारे में बात करते हैं, चाहे वो एपिलेप्सी डे भी है, उसमें भी हमें पता लग रहा है कि किस तरीके से हमें डील करना है अगर कोई स्टूडेंट वैसा हमारी क्लास में होता है। और सेकेंडली हमें उसमें हीन भावना नहीं दिखानी है। टीचर की बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उन स्टूडेंट को व्हाटएवर द डिजीज, व्हाटएवर द कास्ट, व्हाटएवर द क्रीड, रिलीजन, जेंडर, इन सारी चीजों को हम एजुकेशनल एरिया से बाहर रखते हैं और एक समान सबको समझते हैं। जब मैं एंटर किया तो इसमें था एक का है बल्ब रंगोली में, तो उसमें हम दर्शाते हैं कि अगर रिलीजन कोई भी हो, धर्म कोई भी हो, हम यहाँ पे एक समान ही सबको समझना है। और आपकी एबिलिटी कैसी भी हो, कैपेबिलिटीज कैसी भी हो, इंटेलिजेंस लेवल कम है या मेडिकल डिजीज कैसी भी है, उस तरीके से ही हमने बच्चों को उभारना है। किसी में स्पोर्ट्स का टैलेंट ज्यादा हो सकता है, किसी में कल्चर ज्यादा हो सकता है, किसी में एकेडमिक ज्यादा हो सकता है, जो जिसमें टैलेंट है उस टैलेंट को ही बाहर निकालें और उसको आगे पॉलिश करने की कोशिश करें। हम हर फील्ड में